अगर आपका बच्चा पूरी तरह स्वस्थ है तो बच्चे का हिचकी आना एकदम आम बात है और इसमें कई प्रकार की चिंता करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। चाहे बच्चे स्तनपान करें या बोतल से दूध पिएं, हिचकी आना स्वाभाविक है क्योंकि उनका आहार नाल वाला वाल्व पूरी तरह से विकसित नहीं होता है। ये हर बच्चे में समय के साथ विकसित होता है। कुछ बच्चों में थोड़ा जल्दी और कुछ बच्चों में थोड़ी देरी से होता है। जब भी आप अपने बच्चे को स्तनपान कराएं या फिर उसे बोतल से दूध यानी फॉर्मूला मिल्क पिलाएं, अपने पास एक रुमाल या तौलिया अवश्य रखें ताकि अगर आपके बच्चे के मुंह से दूध पिलाते वक्त उल्टी हो जाए तो आप उसके मुंह को पोंछ सकेंगी। चलिए देखते हैं कि बच्चे को हिचकी कैसे छुटकारा इससे दिलाया जा सकता है। बच्चे को लेटाकर दूध ना पिलाएं, उसे खड़ी यानी कि अपराइट पोजीशन अवस्था में ही दूध पिलाएं। दूध पिलाने के बाद कम से कम 20 मिनट तक शिशु को खड़ी यानी अपराइट पोजीशन अवस्था में ही रखें। बच्चे को थोड़ा मगर हर थोड़ी थोड़ी देर में दूध पिलाते रहें। अगर आपका बच्चा बोतल से दूध पीता है तो आप अपने बच्चे को दूध पीने के दौरान हर 2 से 3 मिनट पे डकार दिलवाएं। बच्चे के पीठ पे हल्के हाथों से मालिश करें, हिचकी शांत करें और इसके लिए आप अपने बच्चे को कोई गाना सुना सकती हैं। अगर आपका बच्चा हिचकी की वजह से चिड़चिड़ा हो गया है तो वो शांत हो जाएगा। क्यूरियन हेल्थ डेस्क की रिपोर्ट।